और वहाँ मेरे गाय है और इधर बाछी और गाय का घर है, इसमें रहती है और बाछी इसीलिए तो खाना भी नहीं हो पाती है, लेकिन दादाजी खाना खिलाते हैं तो खाना और चलती भी है गाय। गाड़ी जाएगी और आएगी और काम करके आएंगे घर पे तो गेट खोल दी जाए और भैया लोग आ जाएंगे और गाय मेरा भैया है ना, गाय तो भैया कलकत्ता जाएगा कल और मुझे नहीं लेकर जा रहा है, चले बीमार से मुझे नहीं लेकर जा रहा, अकेले जा रहा अपने मम्मा से और पापा से गए और मुझे नहीं ले जा रहा, मम्मी मुझे नहीं भेज रही। गाइस मेरे 5 बजे